इन लोगों ने 96 मिलियन काले बॉल्स लॉस एंजलिस के इस लेक में डाल दिए। पहले कहा गया था कि ये इवेपोरेशन यानी पानी को भाप बनने से रोकता है, लेकिन असली वजह इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। असल में इन बॉल्स का मकसद है पानी को साफ और सेफ रखना। ये बॉल्स सूरज की खतरनाक किरणों को ब्लॉक कर देती हैं, जिससे पानी में हानिकारक केमिकल्स नहीं बनते। साथ ही ये इवेपोरेशन को कम करती हैं, डस्ट, डर्ट और गंदगी को रोकती हैं और बर्ड्स को भी पानी गंदा करने से रोकती हैं। यानी ये काले बॉल सिर्फ दिखने में ही नहीं, काम में भी मास्टर हैं। ये एक सिंपल लेकिन जीनियस तरीका है पानी को बचाने और साफ